संभल से बता रहे हैं। जाम से निजात दिलाने के लिए बहजोई चेयरमैन ने रेलवे विभाग से ओवरब्रिज की मांग। बहजोई नगर के नव निर्वाचित चेयरमैन से डीआरएम से मांग की कि जनता को जाम से निजात दिलाने के लिए रेलवे क्रॉसिंग पर ओवरब्रिज का इंतजाम किया जाए और डीआरएम ने ओवरब्रिज के लिए आश्वासन दिया। बहजोई नगर पालिका परिषद से बीजेपी चेयरमैन राजेश शंकर राजू के नियुक्त होते ही नगर की समस्या को देखते हुए रेलवे विभाग से बड़ी मांग की और नगर की जनता को जाम से निजात दिलाने के लिए रेलवे क्रॉसिंग पर ओवरब्रिज बनाने के लिए रेलवे विभाग से मांग की और रेलवे विभाग के डीआरएम ने चेयरमैन राजेश शंकर राजू को आश्वासन दिया।